जी अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, की हाल चाल है? ठीक ठाक हो? सेहत भी ठीक है माशाअल्लाह। तुहाडा अपना भरा सैफुल्ला सियालकोट तो सियालकोटी ब्रीड लवर दे नाल दोस्तों तुहाडी खिदमत 'च हाज़र होया वां। बहुत एक वड्डे शौक दे नाल वड्डे रिजल्टां वाले कबूतर और माशाअल्लाह एंड दोस्तों शौक ऐसे कबूतर ऐसे मजबूत तरीन दोस्तों परिंदे कि एक सूई का नक्का इन्हां दे जोड़ां चों नहीं लंघेगा अल्लाह दी मेहरबानी नाल। जैनवन अली वाले कबूतर और दो जोड़े विच दोस्तों एक टैडी ते एक फिरोजपुरी। ए माशाअल्लाह फिरोजपुरी पेयर बैठा सामने थोड़ी स्क्रीन ते और माशाअल्लाह ओ टैडी मादी विच वड़ गई तो ओ बैक ते अगर तुहानूं नज़र आंदा है टैडी कबूतर है। बाकी दोस्तों 10 जोड़े अली वाले ने ते इस तरह दे अली वाले जोड़े ने कि तुहाडियां तबीयतां राज़ी हो जानियां अल्हम्दुलिल्लाह। शौक कराया जाएगा तुहानूं एक एक जोड़े का। वीडियो नाल जुड़े रहो। जेड़ा भरा बड़ा ही अच्छा शौक करना चाहता है वह माशाअल्लाह साडे नाल राबता करे। तबीयतां राज़ी करा खड़ांगे तुहाडियां। तुहानूं पता साडा सूल है, कोई चीज़ रखनी तो है नहीं घर। सारी मलाई सोना लियाई दा तुहाडे वास्ते हीरे। देखो लाख रुपए की दोस्तों कल्ली मादी है माशाअल्लाह विच देखो। और बकायदा बच्चे नूं कड़ी भी पई उन्हां दे नां दी और लख लख दे कबूतर है दोस्तों। वेखो माशाअल्लाह मादी आई जैनवन अली वाली मादी है पुरानी। और माशाअल्लाह जेड़े घरों कबूतर आए ने इजाद भी उन्हां दे घर दी हुई है परिंदे माशाअल्लाह अल्लाह दी मेहरबानी नाल। सियालकोट दी आवाम नूं बेहतर पता है ऐसा कबूतर तुहाडी स्क्रीन ते लंघेगा कि तुहाडी तबीयत अज राज़ी हो जाएगी। 10 जोड़े दोस्तों अली वाले, एक फिरोजपुरी जोड़ा तो एक माशाअल्लाह टैडी पेयर। शौक करियो वीडियो नाल जुड़े रहो। एक एक चीज़ तुहाडी मानन ते एक पर दा फर्क भी होए तो सारे पैसे हराम ने साडे ते। जो चीज़ तुहानूं वहाने पे वही अल्हम्दुलिल्लाह तुहानूं अवेलेबल होएगी। कार्गो आल पाकिस्तान है। कुछ परिंदे पिछे बड़े ने। यह देखो माशाअल्लाह टोटल गाढ़े कांटे वाले नीलियां अखां वाले साफ अखां वाले माशाअल्लाह कबूतर। एक एक परिंदे का तुहाडी स्क्रीन ते अज व्यू आएगा इंशाअल्लाह ताला। शौक नाल जुड़े रहो। सिर्फ दोस्तों 12 जोड़े लखां जोड़ियां तो भारे। आओ करवाने तुहानूं एक एक पेयर का शौक। वीडियो नाल जुड़े रहो। दोस्तों के शेयर करो, लाइक करो। अच्छे अच्छे परिंदे लैन वास्ते सियालकोटी कबूतर लवर नूं सबसक्राइब करो। आओ दोस्तों तुहानूं करवाने शौक। तो माशाअल्लाह फर्स्ट नंबर ते तुहाडी स्क्रीन के उपर नारे पहले पेयर का। ऐसे दोस्तों कबूतर ने हाथ दे विच आ जाण ते इंज सहम जांदे ने। और माशाअल्लाह एक एक परिंदे का तुहानूं ठरक करावांगा। वेखो माशाअल्लाह इन्हां दे पंजे। आओ मेरी अख का तुहानूं शौक कराइए। देखो दोस्तों माशाअल्लाह नर दी अख तुहाडी स्क्रीन ते दस्सिओ वाकई है ना अली वाले माशाअल्लाह कबूतर के नहीं। देखो हाँ दोस्तों माशाअल्लाह एंड शौक तुहाडी स्क्रीन के उपर मोटे सरां वाले परिंदे। फर्क हुंदा 10वां पर कढ़दा पिया। ए दोस्तों टोटल यंग पेयर ने। वड्डे कबूतर जेहड़े उन्हां दे कोई 5 लाख रुपया भी दे ना। मैं कोई हकीकत गल तुहाडे नाल बयान करनी। कोई 5 लाख रुपया भी दे तो वह नहीं दिंदे तो मैं वीडियो च बयान करांगा। साडे बड़े वीडियो च दोस्तों बयान करांगा। साडे बड़े प्यार वाले भरा ने भाई सदीक ऑफ बहरीन तो उन्हां दी वसासत दे नाल। भाई सदीक ऑफ बहरीन उन्हां दी वसासत दे नाल सानूं परिंदे अवेलेबल होए ने। सेल नहीं करदे हो, बस उन्हां दी मेहरबानी उन्हां सानूं लैके दित्ते ने परिंदे। सारी उन्हां दी काविश है ते तुहाडा अच्छा शौक होइएगा माशाअल्लाह। वड्डे कबूतरां दा 5 लाख रुपए का जोड़ा नहीं दोस्तों दिंदे, समझ लो तुसीं। ए माशाअल्लाह नारे तुहाडी स्क्रीन ते जैनवन अली वाला कबूतर। ए दुम माशाअल्लाह आ गई। आओ चलने री मादा की तरफ। लो दोस्तों ए माशाअल्लाह मादी आ गई तुहाडी स्क्रीन ते प्योर अली वाली। देखो माशाअल्लाह कांटे सर मत्था नफीस दोस्तों परिंदे जिन्हां दा शौक करदे हो पे। ए माशाअल्लाह दोस्तों अख का शौक तुहाडी स्क्रीन के उपर। देखो कैसी जर्रेदार माशाअल्लाह चमकदार अख है। ठीक है तो जाना ना अगों इन्होंने माशाअल्लाह बच्चों एक बारी पहनगे फिर इन्हों दे कलर भी चेंज होणगे, अखां भी रिंग बननगे माशाअल्लाह। देखो पारकुंदे दा आलम और किड्डी हसीन माशाअल्लाह मादी है। चेक करो। आओ चलने सैकेंड पेयर की तरफ। लो दोस्तों है माशाअल्लाह तुहाडी स्क्रीन के उपर सैकेंड पेयर। शौक ना जुड़े रहो। ऐसे ऐसे अली वाला कबूतर ऐसे वाले अली वाले कबूतर आएंगे कि इंशाअल्लाह तुहाडियां तबीयतां राज़ी हो जानियां। मोटे सरां च नीली जरेदार अखां च माशाअल्लाह। लो दोस्तों है माशाअल्लाह मादी दी अख का शौक तुहाडी स्क्रीन के उपर। देखो हाँ माशाअल्लाह बला लैवल की मादी तुहाडी स्क्रीन के उपर। सेंटर रिंग माशाअल्लाह वाजिया तो माशाअल्लाह
शौक करो पारकुंदे दा। माशाल्लाह पारकुंदा जो माशाल्लाह मादी दा देखो कैसे नफीस परिंदे ने। ए दुम जे ए माशाल्लाह मादी जे पूरी। आओ नर दा तुहानू शौक कराइए दोस्तों। माशाल्लाह नर दा शौक करो। देखो कैसे गाढ़े कांटे माशाल्लाह टोटल कालियां गर्दना दोस्तों बनाउणगे। लो दोस्तों माशाल्लाह नर दी अख दा शौक तुहाडी स्क्रीन दे उपर देखो कैसियां लगामां ने। 12 जोड़े, एक टैडी जोड़ा ते एक फिरोजपुरी, बाकी 10 जोड़े दोस्तों ऐ ने कुंदे। है माशाल्लाह पारकुंदे दा आलम जे बगलां बच्चियां वालियां 10वां पर माशाल्लाह कटदा पिया। कोई दोस्तों इशू नहीं, कोई इशू नहीं अल्हम्दुलिल्लाह। घंटे बच्चों का सारे टोटली यंग पेयर ने माशाल्लाह। दोस्तों थर्ड पेयर अली वाला जेनवन तुहाडी स्क्रीन के उपर देखो कैसे कैसियां माशाल्लाह हुसन दे मालक मादी भी ते नर। चेक करो माशाल्लाह ए प्लस क्वालिटी च माशाल्लाह पेयर तुहाडी स्क्रीन के उपर। ए दोस्तों नर आ गया। लो दोस्तों शाम का टाइम होन दिया, मैं ना जरा शौक तुहानू कंप्लीट करा छड़ा जरा। टोटल लगामा माशाल्लाह बनाएगा कबूतर। कबूतर है कि मैं घट ही मजबूत परिंदे वेखे ने अपनी जिंदगी च। देखो माशाल्लाह किस लैवल का फर्क होंदा है। चेक करो हाँ जरा ए माशाल्लाह पूरा परिंदा। ए दोस्तों देखो पंजे। आओ मेरी मादी का शौक कराने। लो दोस्तों ए माशाल्लाह मादी आ गई तुहाडी स्क्रीन ते जैनवन वाला चली आली सीमट अखां च रिंगदार अखां च केड़ियां केड़ियां अखां च माशाल्लाह परिंदे ने। देखो दोस्तों फिर मादी दी अख का शौक करो। क्या बात है। ऐस पेयर ने दोस्तों उत्थे बच्चे कड्ढे हैं। देखो पूरा मूँह शूह भरे है। तुहानू बंद अख एक भी नहीं नज़र आएगी अल्लाह की मेहरबानी नाल। अल्लाह पारकुंदे दा आलम जे मादी दा तीसरा पेयर जिहड़ा शौक करदे हो पे तुसीं। ए दुम आ गई, ए मादी आ गई। आओ चलने चौथे जोड़े की तरफ। लो दोस्तों चौथा पेयर आ गया तुहाडी स्क्रीन ते। नायाब तरीन पेयर दोस्तों जेनवन हाल चली वाला जोड़ा। देखो हाँ हाले तो यंग पट्ठियाँ पट्ठे ने। अल्लाह की मेहरबानी नाल जो जाना इन्होंने अपनिया पूरी बालग होणगे बच्चियां च पैणगे की बला चीज़ां माशाल्लाह बनणगे। ए देखो दोस्तों माशाल्लाह मादी दी अख हर अख तुहानू रिंगदार नज़र आएगी अल्लाह की मेहरबानी नाल। एंड लैवल का शौक जिहड़ा तुहाडी स्क्रीन ते मौजूद। पारकुंदा आ गया दोस्तों टैडी जोड़ा है। ओहदी अख पर वेख के तुसीं अली वाले नूं भी भुल जाओगे अल्लाह की मेहरबानी नाल। देखो माशाल्लाह देखो दोस्तों लखां जो एक परिंदा माशाल्लाह जेनवन अली वाला कबूतर। देखो कैसे माशाल्लाह ज़बरदस्त पंजियां च। और ए माशाल्लाह तुहाडी स्क्रीन ते बहुत मज़े की अख। जरा क्लोज करो थोड़ा जरा रिंग ते चेक कराओ भरावां नूं। जिहड़े भरा साफ अखां च मंगदे ने ओह भी मौजूद ने, जिहड़े भरा नीलियां गाढ़ियां अखां च मंगदे ने ओह भी मौजूद ने। ए ने रिजल्ट शुदा कबूतर और बेहतरीन इन्हां दे बच्चे उड्डे ने। देखो माशाल्लाह किस लैवल का परिंदा है। और ए दोस्तों जरा पारकुंदा चेक करो हाँ पारकुंदे दा आलम। लो दोस्तों नैक्सट माशाल्लाह पेयर ओरिजिनल हालत चली वाला तुहाडी स्क्रीन ते। देखो हत्थां दे विच ते तड़फदे ने। एक सकिंट वास्ते वेखो अपना बुहान दिंदे ने पे। तुसीं भी दसो किस लैवल का दोस्तों पेयर है माशाल्लाह एंड कराउण वाला। ऐस कबूतर ने अपनी अख चबा लई आंदियां। और अख का शौक करो तो लवो नज़ारे। मुकम्मल नीली रिंगदार अख माशाल्लाह बहुत वड्डा परिंदा। मेरा मैं ना इंजन का अली वाला जोड़ा तुहानूं दस्सिया कि एक सूई जिहड़ी है ना सूई का नक्का भी जोड़ा च नहीं लंघदा। एडे मजबूत परिंदे ने माशाल्लाह। देखो कबूतर ਇਹਦੀ अख जिहड़ी है ना दोस्तों ए माड़ी जी आਉਂਦਿਆਂ को ठूंगा शूंगा पर शर वज गया। बाकी दारू पाने जो ना तुहाडे को सुबह तक आने ने इंशाल्लाह क्लीयर होएगी। देखो दोस्तों माशाल्लाह लखां जो एक मादी। देखो किड्डियां गाड़ियां लगामा और सफ़ेद मत्थे बल्ले। और ए चेक करो माशाल्लाह अख मादी दी कमाल लैवल की अख। दोस्तों पारकुंदा बिल्कुल यंग पट्ठी तुहाडी स्क्रीन ते मौजूद है इस टाइम। सिर्फ दोस्तों चलते फिरते तुसीं वेख लेंदे ना तो वही काफ़ी ही। लेकिन एक है कि तुहानूं पूरी रूटीन नाल शौक कराउण दा मज़ा ही अपना। माशाल्लाह टैडी नर तुहाडी स्क्रीन ते मौजूद है। तुहानूं कहा ना अली वाले नूं भी भुल्लोगे तो इंशाल्लाह भुल्लोगे अल्लाह की मेहरबानी नाल। ए देखो दोस्तों क्लोज करके भाई री अख का शौक कराओ जरा। लो दोस्तों माशाल्लाह नर दी अख
वेखो कैसे ज़रात और माशाल्लाह इन्ने डायमंड होंदे ने अखां दे विच। एक ही टैडी पेयर पर वो भी एंड लैवल दा। ए माशाल्लाह पर कुंदा आ गया, देखो माशाल्लाह किस लैवल दा पर माशाल्लाह परिंदा आ गया। आओ मेरी मादी दा शौक तुहानूं कराना। ए माशाल्लाह मादी जे वेखो। ए दोस्तों माशाल्लाह पर कुंदा आ गया तुहाडी स्क्रीन ते और ए पूरी मादी आ गई। आओ चलने हैं नैक्सट पेज की तरफ। लो दोस्तों है माशाल्लाह नैक्सट पेज तुहाडी स्क्रीन ते ओरिजिनल अली वाला बहुत मजबूत तरीन पेयर, बिल्कुल यंग पट्ठी, तकरीबन कोई 6-7 पर दी लगी है इस नर दे नाल, अपने पर दी है और लखों च एक वड्डे पेयर दी पट्ठी। है चेक करो और ए दोस्तों माशाल्लाह एदी अख दे है दूसरी माशाल्लाह अख आ गई तुहाडी स्क्रीन ते, फुल नीली जाली दा रखदी मालक। चेक करो किड्डे नफीस और चमकदार पर माशाल्लाह। है पूरा परिंदा। आओ चलने हैं नैक्सट पेज की तरफ। लो दोस्तों नैक्सट पेज जेह्ड़े भरावां नूं शौक है साफ अखां दा वो भी माशाल्लाह विच मौजूद ने परिंदे। देखो हाँ शौक करो। है जी मादी फिक्की तो नज़र आती भी फुल गाड़ी होएगी। ए नर जी देखो माशाल्लाह कैसी अख दा मालक परिंदा। चेक करो क्लोज करो थोड़ा सारा। ए देखो माशाल्लाह बहुत आला परिंदा दोस्तों एंड लैवल दा माशाल्लाह पट्ठा है नवें पर दा। देखो माशाल्लाह शौक करो। ए दुम आ गई और ए पूरा कलर आ गया परिंदे दा। चेक करो माशाल्लाह मादी बहुत आला लैवल दी। है दोस्तों पर कुंदा आ गया। देखो पर कुंदे दी तरतीब। मादी आ गई माशाल्लाह। आओ चलने हैं नैक्सट पेज की तरफ। लो दोस्तों है मुकम्मल ही साफ अखां दा पेयर। चेक करो माशाल्लाह बहुत बड़ा पेयर माशाल्लाह। करो पर कुंदे दा आलम। एक एक पेयर तुहाडी स्क्रीन के उत्ते माशाल्लाह गुजरेगा। शौक करते जाओ और देखो माशाल्लाह पंजियां दा और ए माशाल्लाह फुल सीमा डॉक्टर परिंदा नायाब तरीन कबूतर माशाल्लाह तुहाडी स्क्रीन के उपर एंड लैवल दा और ए माशाल्लाह पूरा परिंदा और मादी भी माशाल्लाह माशाल्लाह चैनवन फिक्के अली वाले कबूतर उन्होंने माशाल्लाह मादी च। देखो पर कुंदे दा आलम। देखो कैसा बगल और पर माशाल्लाह पर दे पर चढ़े है। स्मार्ट जी दुम जे है मादी के और दोस्तों माशाल्लाह एडी अख जे देखो दोनों सीमा डक दे। आओ चलने हैं नैक्सट पेज की तरफ। तो माशाल्लाह नैक्सट पेज तुहाडी स्क्रीन के उपर लास्ट फिरोजपुरी पेयर और दो माशाल्लाह अली वालियां पट्ठियां विच एक्सट्रा ने उन्होंने तुहानूं शौक कराना। है देखो माशाल्लाह मादी दा पर कुंदा। है माशाल्लाह नर दा पर कुंदा दोस्तों चेक करो और ए पूरा पेयर है। बहुत गाड़े आउणगे माशाल्लाह वक्त दे नाल नाल आस्ता आस्ता। है चेक करो माशाल्लाह दी अखां ते रात है मादी जे सो माशाल्लाह नर जे। आओ चलने नैक्सट पेज की तरफ। सो फिरोजपुरी पेयर है और पिछे माशाल्लाह दो पट्ठियां ने बिल्कुल यंग अली वालियां उन्होंने तुहानूं शौक कराना। अख का शौक करो नारदी का क्लोज करके तेरा शौक कराओ। है माशाल्लाह नारदी अख ज़रात नाल भरपूर।
माशाअल्लाह नर दा फर्क हुंदा तुहाडी स्क्रीन ते चेक करो माशाअल्लाह दोस्तों माशाअल्लाह मादी दी अख दे जरा चेक करो लास्ट ते जड़ियां दोस्तों दो पट्ठियां ने उन्हां दा तुहानूं शो कराना देखो माशाअल्लाह मादी दा फर्क हुंदा 10वां पारा भी कटदी है भाई 12 पेयर ने टोटल मादी आओ पट्ठियां दा तुहानूं शो करावां लो दोस्तों एक ए पट्ठी ने माशाअल्लाह आओ विच लाल जिहड़े लग्गा थोड़ा सारा ते एक सेंटर च ए पट्ठी दे ए वाली कांटे वाली ए तुहाडी स्क्रीन ते आ गई 11 जोड़े ने कंप्लीट ते 2 पट्ठियां ने बहुत थल्लों गाड़ी और माशाअल्लाह सफेद बल्ला मत्था ते थल्लों बनाई गई क्या पट्ठी आ गई अली अली 2 एक्स्ट्रा पट्ठियां ने बाकी 11 कंप्लीट पेयर ने जिस किसी भरा दा दिल मुतमन है सिर्फ दोस्तों एक ही आवाज़ सिर्फ 1.5 लाख नाल रबता कर ले कार्गो आल पाकिस्तान ने प्राइस बिल्कुल फाइनल जिसां जिसां दे परिंदे ने दोस्तों कल्ला डैडी जोड़े नहीं मान ए देखो माशाअल्लाह अल्लाह दी मेहरबानी नाल परिंदा चेक करो नफीस परिंदे ते बिल्कुल मुनासिब प्राइस जिस किसी भरा दा दिल करे रबता कर ले बहुत मेहरबानी बहुत शुक्रिया।